Shukriya. Wow, it's been amazing to be here this weekend. Wow, बहुत अच्छा लगा इस वीकेंड पर यहाँ आकर. Hello. Hello. What amazing to see all the recognition and to hear from all of the speakers. It's I'm sure you feel like you're overflowing, ready to go out there and start to do some amazing things with this business. बहुत अच्छा लगा सारी रिकग्निशन देखकर, सारे स्पीकर्स को सुनकर, और ऐसा लग रहा है कि आप बहुत कुछ सीख चुके हैं और आप तैयार हैं यहाँ से बाहर निकलकर इस व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए. This is my favorite part of the weekend seminar. पूरे वीकेंड सेमिनार का ये सबसे पसंदीदा हिस्सा है मेरे लिए. Where we've got past all of the niceties, we've become friends, and now I can tell you what you really need to do. हमने सारी अच्छी-अच्छी बातें कर ली, हम अच्छे दोस्त हो चुके हैं, और अब मुझे आपसे वो कहना है जो आपने करना है व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए. Who'd like to know what to do? कौन जानना चाहेगा कि आगे क्या करना है? Awesome. So, let's get into some habits. Let's get into the things that I'm most passionate about, which is, you know, if you're going to go and spend the time to do something, you want to do something that you're going to get the right results. बहुत बढ़िया. तो आगे बढ़ते हैं, कुछ आदतों के बारे में बात करते हैं, कुछ जुनून के बारे में बात करते हैं, क्योंकि अगर हमने मेहनत करनी ही है तो क्यों ना एक ऐसे क्षेत्र में करें जहां पर हमें अच्छे परिणाम मिल सके. And Tam and I are absolutely obsessed about creating the right habits. Tam और मुझ में एक जुनून सा है कि हम अपने लिए सही आदतें बनाएं जिससे हमें अच्छे परिणाम मिल सके. Because the longer I'm around the business, the longer I understand people, the more I understand leadership, the more I understand success. क्योंकि जितना ज्यादा समय मैं इस व्यवसाय के साथ बिताता हूँ, जितना मैं नेतृत्व को समझता हूँ, जितना मैं व्यवसाय को समझता हूँ, the more absolute I am in the belief that our habits are what determines our results. उतना ही मेरा विश्वास बढ़ता है कि जितनी अच्छी आदतें हम बनाएंगे उतने ही ज्यादा सफल हम होंगे. You are exactly where you are right now, in the seat that you're in right now, with the life that you have right now, because of the choices you made and the habits you formed along the way. आप जहाँ पर हैं इस वक्त, जो आपका जीवन है, जिस सीट पर आज आप बैठे हैं, इसका चुनाव आपने किया है, आपका चुनाव है आगे बढ़ना है कि आगे नहीं बढ़ना है. So for us to be in a different place, for us to be in a different place in the future, we have to do different things. अगर हम दूसरी जगह पर जाना चाहते हैं, तो हमें कुछ दूसरी चीजें करनी पड़ेंगी, कुछ दूसरी आदतें बनानी पड़ेंगी. And I want to talk to you today about how to 10x your results by changing some habits. मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि आप 10 गुना परिणाम कैसे पा सकते हैं सिर्फ अपनी आदतों को बदलकर. 10 times. 10 गुना. 10 times something is something significant, isn't it? 10 गुना कोई भी चीज बढ़ जाए तो क्या वो अच्छा होता है? So if you do these things, everything that happens between now and the next weekend seminar, तो अगर आप ये चीजें करेंगे अब से लेके अगले वीकेंड सेमिनार तक, for the same amount of work applied can be 10 times better results. काम उतना ही करना पड़ेगा लेकिन आपके परिणाम 10 गुना बेहतर हो जाएंगे. It all starts with a picture. और ये शुरू होता है एक तस्वीर से. Just imagine what your life will be like. एक तस्वीर बनाइए अपने दिमाग में, सोचिए उस तस्वीर के बारे में. When you've done enough in this business that you've bought yourself time freedom. जब आप इतनी मेहनत कर चुके हैं और परिणाम पा चुके हैं और आपने वक्त कमाया है. What would that picture look like for you? वो तस्वीर कैसी होगी? For us, the Harris family, it's always been about creating memories together. आप कुछ यादगार एक साथ अपने परिवार के साथ बना सकेंगे. This is the picture we had at the end of last year. ये तस्वीर है जो पिछले साल के आखिर में हमने खींची थी. Family holiday. एक छुट्टी थी हमने जो परिवार के साथ बनाई थी. Now we all take family holidays. आप सब भी छुट्टी लेते हैं अपनी परिवार के साथ. The only difference between having money and not having money is the quality of the experiences. आपका वो पैसे के साथ और बिना पैसे के साथ अंतर ये होता है कि जो आपकी क्वालिटी है उस छुट्टी की वो कैसी है. But when we had this amazing family holiday, हमने एक बहुत अच्छी छुट्टी बनाई थी अपने परिवार के साथ. In Koh Samui in Thailand. हम कोसामुई थाईलैंड गए थे. My dad wanted to hire a villa there, so we had a villa.
मेरे पिताजी एक पूरा बंगला लेना चाहते थे तो हमने पूरा एक बंगला ले लिया भाड़े पे छुट्टी के लिए. It had a room for my parents, it had a room for us, it had a room for my sister, it had a room for each of the kids. उसमें एक कमरा मेरे माता-पिता के लिए था, एक कमरा बच्चों के लिए, एक कमरा मेरे बहन के लिए, एक कमरा हमारे लिए, और भी उसमें कमरे थे. Had a chef. एक बावर्ची था उसमें जो वहां पर था उस बंगले के साथ. Deck, grass, sand. बहुत बढ़िया डेक था जहां से आप बाहर देख सकते थे, पानी, समुद्र, घास सब दिखता था. It was a moment in time. वो एक बहुत ही बेहतरीन क्षण था. When we sat together as a family, जब हम सब एक परिवार की तरह, एक समूह की तरह बैठे थे. I never thought about all the no's. क्या उस वक्त आपको याद आता कितने लोगों ने आपको ना कहा? I never thought about all the negativity. कभी भी कोई नकारात्मक ख्याल उस वक्त नहीं आता. To have the quality holiday, to have the quality time together as a family. एक ऐसी क्वालिटी छुट्टी परिवार के साथ मनाने के लिए. To capture that moment, that feeling. उस क्षण को, उस भावनाओं को पकड़ने के लिए. To sit there and just lie in the sun. वहां पर समुद्र के किनारे बैठना अपने परिवार के साथ. With family from all over the world. आप अपने परिवार के साथ पूरे विश्व में घूम रहे हैं. And just to go, gee, I'm glad I did. और मुझे खुशी है कि वो वक्त मैंने कमाया है. I'm glad that when my best friend said to me, you can't do this. मुझे याद है जब मेरे करीबी दोस्त ने मुझसे कहा कि ये काम आप नहीं कर पाओगे. That it made me stronger. इससे मेरे इरादे मजबूत हुए हैं. I'm glad when my uncle-in-law. मुझे खुशी है कि जब मेरे अंकल ने. Told me I'm crazy to go back to South Africa. मुझे कहा कि तुम पागल हो साउथ अफ्रीका वापस जा रहे हो. I'm glad that I met Tamsin through this business. मुझे खुशी है कि मैं टैमसन को मिला इस व्यवसाय से. Don't think about the no's. जितने लोग ने आपको ना कहा उसके बारे में मत सोचिए. Do you know how amazing the feeling is to know that everything you've did, everything you sacrificed. क्या आप जानते हैं वो भावना कि जो जो बलिदान आपने दी है, जो मेहनत आपने की है. Everything you had to overcome. जो जो कठिनाइयों के आगे आपको बढ़ना पड़ा. When you're together experiencing a holiday like this, you just go, it's worth it. लेकिन जब आप एक ऐसी बेहतरीन छुट्टी मना देते हैं अपनी परिवार के साथ, जबकि ऐसे नकारात्मक ख्याल आपके दिमाग में भी नहीं आते. I don't know what you would like to spend on the holiday. मैं नहीं जानता आप कितना पैसा एक छुट्टी पर खर्चा करना चाहेंगे. This holiday for 2 weeks cost 70,000 euro. दो हफ्ते की ये छुट्टी पर मैंने तकरीबन 70,000 यूरोस खर्चे किए. I wouldn't have spent the money, but I have a rich father. मैंने इतना पैसा नहीं खर्चा किया होता, लेकिन मेरे पिताजी बहुत अमीर हैं. He likes to be very comfortable. उन्हें आराम से सैर सपाटे पे जाना अच्छा लगता है. So there's lots of us now. We need a big bed. उन्हें एक बड़ा बिस्तर बहुत अच्छा लगता है. You've got to start with that picture. वो तस्वीर को अपने दिमाग में रखिए. Because this is where you go when things get tough. ताकि जब कठिनाइयां आपके सामने आए, आप बार-बार उस तस्वीर को देखेंगे. And it's going to get tough. You're going to get tested, and I hope you get lots and lots and lots and lots of rejection when you leave here today. क्योंकि तकलीफें तो आएंगी. मैं ये कामना करता हूं कि यहां से निकलने के बाद बहुत से लोग आपसे ना कहें. I hope your best friend comes up to you and pokes his finger in chest and said, "You can't do this." आपका दोस्त आपकी आंखों में आंखें डाल के बोले कि ये काम आप नहीं कर सकते. Because we all want to see whether you're going to quit or you're going to be the right kind of leader. क्योंकि हम देखना चाहते हैं कि क्या आप इस व्यवसाय को छोड़ देंगे कि आप एक सही लीडर बन सकते हैं. You all are going to be tested. आप सबका टेस्ट किया जाएगा. You're going to be tested whether you build this business or don't build this business. आपका टेस्ट किया जाएगा कि क्या आप इस बिजनेस को छोड़ देते हैं कि इसको आगे बढ़ाएंगे. You're going to go through hard times whether you build this business or you don't build the business. तकलीफें आएंगी जहां पर आप इस व्यवसाय को छोड़ने का सोचेंगे, लेकिन आप छोड़ देंगे कि आप बढ़ाएंगे. But here's the question. तो ये रहा मेरा सवाल. Which road is going to lead you to where you want to be? कौन सा रास्ता आपको वहां तक ले जाएगा जहां तक आप जाना चाहते हो? Because you're going to have the test anyway. परीक्षा तो होगी आपकी. See, my road as an architect was never going to give me the life I wanted. और एक आर्किटेक्ट की हैसियत से मेरे सपने पूरे नहीं हो सकते थे जो मैं चाहता था. This road was going to give me the life that I wanted. ये वो रास्ता है जिस पर चलकर मेरे सपने पूरे होंगे. So if you're going to get tested, परीक्षा तो देनी पड़ेगी. Pick
the road that's going to lead you where you want to go. तो उस रास्ते का चुनाव करिए जिस रास्ते पे चलकर आपके सपने पूरे हो सकते हैं. Preparation. तैयारी करिए. Preparation prevents poor performance. आप तैयार रहेंगे तो आप अच्छे काम कर पाएंगे और अच्छे परिणाम पा पाएंगे. Lots of people talk a good game. बहुत से लोग अच्छी अच्छी बातें जरूर करते हैं. I'm gonna do this, I'm gonna do that, I'm gonna do this, I'm gonna do that. कि हम ऐसा करेंगे, हम वैसा करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे. Very few people play a good game. लेकिन बहुत कम लोग हैं जो बाहर निकलकर वो सब करते हैं. Are you a talker or are you a doer? आप सिर्फ बात करने वाले हैं कि आप बाहर जाके काम करने वाले हैं. See, if you wanna have the holiday, if you wanna have the end picture and you wanna experience that feeling where you say to yourself, I'm so glad I did, I'm so proud of me. अगर आप उस छुट्टी को लेना चाहते हैं, अगर आप अपने सपने को पूरा करना चाहते हैं, अगर आप अपने आप से कहना चाहते हैं कि मैं बहुत खुश हूं कि मैं बाहर गया, मैंने काम किया और अपने सपने को पूरा किया. You have to be prepared to do different things. You have to be prepared to change. तो आपको तैयारी करनी पड़ेगी काम करने की, आपको तैयारी करनी पड़ेगी अपने आप को बदलने के लिए. First question of leadership. लीडरशिप का पहला सवाल is, am I prepared to back myself? कि क्या आप अपने आप को बैक करेंगे? Am I prepared to bet on myself? क्या आप अपने ऊपर शर्त लगाने के लिए तैयार हैं? And the answer to that question is, if you've got your weekend seminar ticket already, then you're betting on yourself. तो उस सवाल का जवाब ये है कि अगर आपने अगले वीकेंड सेमिनार का टिकट ले लिया तो आप अपने ऊपर अपने पैसे लगाने के लिए तैयार हैं. Stick your hand up if you've ever dreamt of winning the lottery. अपने हाथ उठाइए अगर आपने कभी भी सपना लिया है कि एक ना एक दिन मैं लॉटरी का टिकट जीतूंगा. Ever in your whole life. हाथ उठाइए अगर आपने लॉटरी का टिकट जीतने का सोचा है. Stick up your hand. उठाइए हाथ. Nothing wrong. I have. मैंने सोचा है. Keep your hand up if you have a ticket this week. अगर इस वक्त किसी लॉटरी का टिकट आपके जेब में है तो हाथ उठाइए. You have a ticket this week to win the lottery? लॉटरी जीतने का टिकट इस हफ्ते का आपकी जेब में है? There's a few. कुछ लोगों के पास है. Tell me, how do you win the lottery if you don't have a ticket? लेकिन अगर आपके पास लॉटरी का टिकट ही नहीं है तो जब जीतेंगे कैसे? You can dream about it all you like. आप सिर्फ उसके सपने ले सकते हैं. You can dream about all you like about having the life of a diamond to be able to experience some of these trips. तो पूरा जीवन निकल जाएगा सोचने में. डायमंड बनने का सोच सकते हैं लेकिन जब तक आप अगली वीकेंड की टिकट नहीं लेंगे आप डायमंड कैसे बनेंगे? You have the feeling. आपके पास भावना होगी. But if you don't have a ticket, क्योंकि आपने टिकट नहीं ली है. Not gonna happen. आपको अगले वीकेंड का टिकट लेना है. So the first thing you need to do before you leave here today is get a ticket. तो सबसे पहली चीज जो आपने करनी है यहाँ से निकलने से पहले वो है कि एक टिकट लीजिए. And then if you've decided to do something, what I would do is I'd buy two extra tickets and put myself under pressure. अगर आपने वाकई ही इस व्यवसाय को बढ़ाने का निर्णय लिया है तो मैं ये सुझाव दूंगा कि आप दो टिकट और खरीदें. To find some one couple, one husband and wife team in the next week to 2 weeks that I can get to come with me to the next weekend seminar. ताकि आप बाहर जाकर एक हस्बैंड वाइफ का जोड़ा ढूंढे अगले एक हफ्ते के अंदर जो अगले आने वाले वीकेंड सेमिनार पे आने के लिए तैयार होगा आपके साथ. And you've got some amazing speakers. और कुछ बहुत ही जबरदस्त स्पीकर आ रहे हैं. You've got Andrea Burr. Andre आ रहे हैं. You've got the legendary Hansen Ivanushol. बहुत बड़े बिजनेस के ओनर हंस और इवानुशोल जा रहे हैं. And you've got Und sie werden dort Zita and Zoltan from Hungary. Zita और Zoltan आ रहे हैं हंगरी से. What an amazing lineup. ये बहुत ही बढ़िया लाइनअप है स्पीकर्स का. Easy to promote. बहुत आसानी से आप इनको प्रमोट कर सकते हैं. If you hear the weekend seminar for the first time, what I'd be doing is getting on the phone to tell people where you had an experience this weekend. अगर मैं आपकी तरह हूं जो पहली बार एक Network 21 के मीटिंग पर आया हूं, तो यहां से निकलते ही मैं अपने दोस्तों को फोन करूंगा. And they have to come with you to the next weekend seminar on the 12th to 14th of October. और उनसे कहूंगा कि 12 और 14 अक्टूबर को हमारा एक दूसरा Network 21 का बहुत बड़ा वीकेंड सेमिनार है जहां पर आपने मेरे साथ आना है. Phone them from here. Tell them there's an early bird price, and if they buy the ticket with you today, they can get a discount. आप तो अब ही उनको फोन कर सकते हैं और कह सकते हैं कि आप
इस वक्त मुझे कंफर्म करिए कि आप मेरे साथ आएंगे ताकि हमें एक अर्ली बर्ड प्राइस की टिकट मिल रही है जो एक डिस्काउंट पर है। And you leave here already with some people that are part of your business to go on with for the next 4 months. और उसमें से अगर कोई तैयार हो जाता है तो यहाँ से निकलने से पहले ही कुछ लोग आपने तैयार कर लिए हैं अगले सेमिनार के लिए। If you want to take this business, if you want to build the business, you have to prioritize this business. इस व्यवसाय को अगर आपने आगे बढ़ाना है, तो इस व्यवसाय को आपने थोड़ी प्राथमिकता देनी पड़ेगी। Everybody's got time. वक्त सबके पास होता है। It's not because you don't have time, it's because you're not making it a priority. ऐसा नहीं है कि आपके पास वक्त नहीं है। बात यह है कि आपने इस व्यवसाय को प्राथमिकता नहीं दी। We made the decision that this business was going to be a priority for Tamsin and me. हमने यह निर्णय लिया था Tamsin और मैंने कि यह व्यवसाय हमारे लिए सबसे प्राथमिकता की शिखर पर होगा। When you make a decision, your schedule reflects your commitment. जब आप इसे प्राथमिकता देते हैं तो ये बताता है कि आप कितने कटिबद्ध हैं इसको बढ़ाने के लिए। Why is this important? ये जरूरी क्यों है? Because otherwise you think you're building the business. नहीं तो आप सिर्फ सोचते रहते हैं, आपको लगता है कि आप व्यवसाय को बढ़ा रहे हैं। And then when you get frustrated, it's because when you're not getting results. और फिर आपको बहुत परेशानी होती है क्योंकि आपको परिणाम नहीं मिल रहे। You've got to take control of your schedule. आपको अपने वक्त को अपने नियंत्रण में लेना होगा। Is there enough evidence in your schedule to show you that you are committed to this business? क्या आपकी डायरी ये सबूत दे सकती है कि आप इस व्यवसाय के प्रति कटिबद्ध हैं? Not what you say. आप सिर्फ जो बातें कर रहे हैं वो नहीं। What are you doing? What is your schedule show? आप क्या काम कर रहे हैं? Are you prepared to prioritize this business over other things? बाकी सारी जीवन शैली से आप क्या इस व्यवसाय को प्राथमिकता देने के लिए तैयार हैं? We gave up a lot of things along the way to get diamond done. हमने बहुत सारी चीजों छोड़ दी क्योंकि हमें डायमंड बनना था। What are you? This is probably more a factor of your commitment than your schedule. ये बहुत ज्यादा जरूरी है आपका शेड्यूल। Is what this question? What are you prepared to give up? ये सवाल का जवाब दीजिए, क्या छोड़ने के लिए तैयार हैं ताकि आप डायमंड बन सकें? What are you doing currently with your extra time? क्या कर रहे हैं? That is preventing you from moving forward in this business. क्या चीजें हैं ऐसी आपके जीवन में जो आपको आगे बढ़ने से रोक रही हैं? What are you doing? क्या कर रहे हैं? What are you prepared to give up? What are you prepared to sacrifice to make space for that feeling? किन चीजों का बलिदान देने के लिए तैयार है? किन चीजों को छोड़ने के लिए तैयार है डायमंड बनने के लिए? To be lying in the hammock. आपको झूले पे बैठना अच्छा लगता है? On the beach. बीच पर घूमना अच्छा लगता है? To have your family all by you. है, आपका परिवार आपके साथ है, आपको अच्छा लगता है? To be so proud and warm in your heart to know that you sacrificed to be able to give to change their future forever. मैंने जो बलिदान दिया है या जो बलिदान मैं दूंगा उसको पूरा मूल्य मुझे मिलेगा। Starts with your schedule. इस सारी चीज की शुरुआत होती है आपके शेड्यूल से। Look at the schedule. आप अपनी शेड्यूल देखिए। This is what most people's work week looks like. पूरे हफ्ते भर में आपने क्या काम किया है? Look at that. There is 31 two-hour time slots available to build this business. 31 दो-दो घंटे के स्लॉट्स हैं एक हफ्ते के अंदर इस व्यवसाय को बिल्ड करने के लिए। 31 two-hour time slots. दो-दो घंटे के 31 टाइम स्लॉट हैं एक हफ्ते में। Oh my goodness, what are you doing with your time? आप अपने वक्त के साथ क्या कर रहे हो? There's time for everything. हर एक चीज करने का वक्त होता है। There's time for the family. परिवार के लिए समय होता है। There's time for your religious pursuits. आपके धार्मिक कामों के लिए समय होता है। There's time for exercise. कसरत करने के लिए एक वक्त होता है। There's time for socializing. दोस्तों को मिलने का एक वक्त होता है। There's time for lots of things, but there's still lots of time to build the business. हर एक चीज को करने का वक्त होता है, उसके बाद भी आपके पास वक्त होता है इस व्यवसाय को बिल्ड करने के लिए। Take a photograph of this, go home and schedule your success. यहाँ से वापस जाइए, एक तस्वीर निकालिए और अपनी कामयाबी का एक शेड्यूल बनाइए। You can't get fit by going to the gym when you feel like it and make the decision every day when you wake up. आप अगर उस वक्त जिम जाएंगे जब आपका मन करेगा जाने का, तो आप कभी भी फिट नहीं हो पाएंगे।
You'll never go to the gym. आपका जिम जाने का मन ही नहीं करेगा. You'd go to gym on a Monday, a Wednesday, a Friday, and a Sunday morning. आप सोमवार को जाएंगे, बुधवार को जाएंगे, शुक्रवार को जाएंगे, संडे को जाएंगे जिम. You build the business on a Tuesday night and a Wednesday night on a Saturday night. मंगलवार रात को, बुधवार रात को, शनिवार रात को व्यवसाय बिल्ड कर सकते हैं. You can do a meeting before work in the morning. सुबह काम पर जाने से पहले आप एक मीटिंग कर सकते हैं. You can do dinner meetings. आप रात को खाने के बाद मीटिंग कर सकते हैं. You can do a fortune just one day a week. अगर सप्ताह में सिर्फ एक दिन अगर आप मन लगाकर काम करेंगे तो इसमें से आप एक बहुत बड़ी आमदनी कमा सकते हैं. If you just worked on Saturday one day a week in this business. आप सिर्फ एक दिन शनिवार को काम करेंगे व्यवसाय में. You've got 7 2-hour slots on a Saturday. तो शनिवार के शनिवार दो दो घंटे के 7 स्लॉट्स हैं. 7 slots a week, you can build an empire. 14 घंटे जिसमें आप हर शनिवार को सिर्फ काम करके एक बहुत बड़ा व्यवसाय बना सकते हैं. I would suggest you start with 2 evenings a week and a half a day on the weekend. मैं ये सुझाव दूंगा कि हफ्ते में दो बार आप काम करें. That's your networking time. ये आपका networking का time है. It doesn't help to block the time without making sure you fill the time. सिर्फ वक्त को block करने से फायदा नहीं होगा जब तक आप उस वक्त को भरेंगे नहीं appointment से. Double book, triple book. दो अपॉइंटमेंट लीजिए, तीन अपॉइंटमेंट लीजिए. But you've got to put aside time to work on your future. लेकिन आपको अपने भविष्य के ऊपर काम करने के लिए वक्त निकालना When you're पड़ेगा. Serious, it'll show in your calendar. जब आप संजीदा होंगे इसे बिल्ड करने का आपकी कैलेंडर में दिखेगा. If you're serious about the business, this is what you need to अगर do. अगर आप इस व्यवसाय के लिए सीरियस हैं, तो ये आपको करना पड़ेगा. Go to your upline after the session. इस सेशन के बाद अपने अपलाइन को फोन करिए. Show them you've bought weekend seminar tickets. उन्हें दिखाइए कि आपने अगले वीकेंड सेमिनार की टिकट ली है. Show them you bought an extra 2 tickets. उन्हें दिखाइए कि आपने दो और एक्स्ट्रा टिकट ली है. Tell them. उन्हें बताइए. That you set aside Tuesday night, Wednesday night, and Saturday morning. कि मंगलवार, बुधवार और शनिवार को आपने वक्त अलग से रखा है इस व्यवसाय को बिल्ड करने के लिए. And then say, please, will you help me? और फिर उनसे कहिए कि क्या आप मेरी मदद करेंगे? Don't go to them and say, please, will you help me? ऐसा मत कहिए क्या आप मेरी मदद करेंगे? And you haven't got a weekend seminar ticket. और आपके जेब में वीकेंड की टिकट ही नहीं है. I don't spend time with anyone in my business who talks. मैं ऐसे किसी भी व्यक्ति के साथ वक्त नहीं बिताता मेरे व्यवसाय में जो सिर्फ बातें करता है. I learned a long time ago, too many people talk. ये मैंने बहुत अरसे पहले सीख लिया था कि अधिकतर लोग सिर्फ बातें करते हैं. Well, show me. बातें मत करिए. Show me you committed. दिखाइए मुझे आप क्या करने के लिए तैयार हैं. Get your ticket. अपनी टिकट दिखाइए. Block your time. टाइम को ब्लॉक करिए. Andrea, my friend from Italy. Andrea, मेरा दोस्त इटली से. Who has the same hairdresser as me? उसके पास ही वही हेयरड्रेसर है मेरे जैसा. It's a very special hairdresser. बहुत खास हेयरड्रेसर है. हम दोनों गंजे हैं. He seems to travel around a lot. बहुत पैसे लेता है हमसे वो. You know why we have a haircut like this? आप जानते हैं हमारे बाल ऐसे क्यों हैं? So we can move faster. हम गंजे इसलिए हैं क्योंकि हम तेजी से आगे बढ़ना चाहते हैं. All you people with hair, it slows you down. आप सब लोगों के सर पर बाल है वो आपको धीमा कर देता है. How much time you waste doing your hair? कितना वक्त आप बिताते हैं अपने बालों को बनाने के लिए. This is what I do. ये मैं करता हूँ. Finished. Fertig. बस तैयार. Do you know how much more plans I get to show? Because I don't have to do my hair. आप जानते हैं मैं कितने plans दिखा सकता हूँ क्योंकि मैं गंजा हूँ मुझे बालों को बनाना नहीं पड़ता है. The secret to your success आपकी कामयाबी का रहस्य is hidden in your daily routine. आपके रोज के कार्यों में छुपा हुआ है. Tamsin and I talk about this every time we talk. Tamsin और मैं इसके बारे में हर बात बात करते हैं. We've spoken about it 100 times. इस चीज के ऊपर हम 100 से ज्यादा बात कर चुके हैं. What are your daily deliberate action not negotiable? आपके रोज के कार्य कौन से हैं जिन्हें आप नहीं छोड़ेंगे? What does not negotiable mean? नहीं छोड़ने का मतलब? What does not negotiable mean? नहीं छोड़ने का मतलब ऐसे कार्य जो आप छोड़ेंगे नहीं. Exactly. Okay, now. It means not negotiable. Not negotiable का मतलब होता है not negotiable. If you want to move from where you are right now, अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं वहां पर जहां पर आप इस वक्त हैं. You see, look at the screen. क्या आपको स्क्रीन दिख रहा है? Where? W stands for wealth. W का मतलब है wealth. H stands for health. H health के लिए है.
E stands for excellence, your personal excellence. E का मतलब है excellence, आप अच्छा काम कर रहे हैं. R stands for relationships. R का मतलब relations. E stands for the environment around you. E का मतलब environment, वातावरण. If you want to move from where you are in your whole life, I'm not just talking about the business, from where you are to where you want to be. अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं, सिर्फ व्यवसाय में नहीं जहां पर आप हैं, अपने जीवन में जहां पर भी है, अगर आप वहां से आगे बढ़ना चाहते हैं, you need to work on your daily deliberate action, not negotiables, for your wealth, your health, your excellence, your relationships and your environment. तो आपको आपके daily deliberate action पे, उस कार्य पे काम करना पड़ेगा रोज, और जहां पर आप negotiation नहीं करेंगे. What does it mean? इसका मतलब क्या हुआ? Your wealth in this business, आपकी वेल्थ इस व्यवसाय में, is determined by the appointments you book a day, उस पर निर्भर करती है कि कितने अपॉइंटमेंट्स आप रोज की बुक करते हैं, the plans you show, जो प्लान्स आप दिखाते हैं, and the prospects that you get, और जो प्रोस्पेक्ट से आप बात करते हैं. What for you is not negotiable? क्या चीज आपके लिए है जो negotiable नहीं है? When we were going diamond, जब हम diamond जा रहे थे, it was 2 appointments a day before we started work. 2 appointments हम लेते थे सुबह काम पर जाने से पहले. To show a plan a day. रोज प्लान दिखाने की कोशिश करते थे. For 10 years, I showed a plan a day. 10 साल तक लगभग मैंने रोज एक प्लान दिखाया. Not negotiable. Non-negotiable था वो. One plan a day keeps poverty away. एक प्लान रोज का दिखाएंगे तो गरीबी को अपने आप से दूर रखेंगे. You know, it's very hard to form a habit. एक आदत बनाना बहुत कठिन होता है. But once you've got the habit, लेकिन एक बार जब वो आदत बन जाती है, then it stays with you. तो फिर वो आपके साथ रहती है. So what habits are you forming in your life? तो आप कैसी आदतें बना रहे हैं? Are the habits in your life habits of success or the habits of failure? क्या जो आदतें आपकी है जीवन में वो कामयाबी की आदतें हैं या आपको हार की तरफ ले जा रही हैं वो आदतें? I'm much shorter when I'm closer, hey? जब मैं आपके करीब आता हूँ तो बहुत थोड़ा होता है. What habits are you forming? तो आप कैसी आदतें बना रहे हैं? Habits of success or habits of failure? कामयाब होने की आदत या हारने की आदत? Excuses or dreams? बहाने या सपने? What habits are you forming? कैसी आदत आप बना रहे हैं अपने लिए? What are you prepared to change? What are you prepared to give up? What are you prepared to commit to? किन चीजों को बदलने के लिए आप तैयार हैं? किन चीजों को छोड़ने के लिए तैयार हैं? If you want to be rich, you want to be rich? आप अमीर होना चाहते हैं? अगर आप बहुत अमीर होना चाहते हैं? Who wants to be rich? It's okay to be rich. कौन अमीर होना चाहता है? हाथ उठाइए. Hans and Eva are rich. Hans और ईवा बहुत अमीर हैं. Good to be rich. अमीर हैं वो. You can help a lot of people who aren't rich. आप बहुत सारी लोगों की मदद कर सकते हैं जो अमीर नहीं हैं. That's good. You can help lots more people who got lots of time. अमीर होना अच्छा है क्योंकि आपके पास उस वक्त भी है लोगों को देने के लिए. You can help hundreds of thousands of people who got money and time. जब आप पैसा और वक्त होता है तो आप बहुत सारे लोगों की मदद कर सकते हैं. Health. सेहत. Tamsin and I exercise every day. We drink 2 liters or 3 liters of water every day. We take vitamins every day, and we mostly eat well every day. Except when you come to Tamsin और मैं रोज कसरत करते हैं. हम 3 लीटर पानी रोज पीते हैं. हम vitamins रोज खाते हैं और हम अच्छा सेहतमंद खाना खाते हैं हर रोज. Because in Bamberg, क्योंकि बैम्बुक में the beer is good. बियर बहुत अच्छी है. As you can see, I'm wearing jeans today. आप देख सकते हैं मैंने ये जीन्स पहनी है. Because the suit I came in, believe it or not, the suit I came in which fitted me no longer fits me. I've had so much beer. जो सूट में लाया था वो मुझे फिट नहीं हो रहा था. यहाँ खाना बहुत अच्छा था. I wanted to try and taste what was available, but oh, it's too hard. मैं कोशिश करना चाहता था उन चीजों के पीछे जो मुमकिन हो सकती थी. Personal excellence. If you want to be brilliant, if you want to be world class, you have to work on yourself every day. इसका मतलब ये है कि अगर आप लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं जीवन में तो आप अपने आप को हर क्षेत्र में बेहतर बनाने के लिए क्या कर रहे हैं? How many books are you reading every day? हर रोज आप कितनी किताबें पढ़ रहे हैं? How many audios or videos are you downloading off the internet to enrich yourself, to grow yourself, to become better? कितनी ऑडियो या वीडियो आप डाउनलोड करते हैं लोगों को देते हैं? Relationships. आप कैसे रिश्ते बनाते हैं? My wife and I've got an amazing relationship. मेरी और मेरी पत्नी का एक बहुत ही अच्छा रिश्ता है. She's very tough. वो बहुत सख्त है. But we work on it
every day. लेकिन हम मिलकर उस पर काम करते हैं. My kids, I've got an amazing relationship with my children. है मेरे बच्चों के साथ मेरा बहुत बेहतरीन रिश्ता है. They very strong. हम बहुत शक्तिशाली हैं. My daughter is very strong. मेरी बेटी बहुत सख्त है. We work on it all the time. लेकिन हम उस पर हर रोज काम करते हैं. We need time to work on it. हमें वक्त की जरूरत होती है इन चीजों पर काम करने के लिए. But you need to listen to books, you need to listen to audios and videos to learn how to be a better parent, to be a better father, to be a better husband, to be a better leader. आपको और सीडी सुननी पड़ेंगी ताकि आप एक बेहतरीन पति, एक बेहतरीन पिता, एक बेहतरीन लीडर बन सके. What are your daily deliberate action, not negotiables? What are you prepared to put on a list? आपके डेली डिलीबरेट एक्शन, ऐसे कौन से रोज के कार्य हैं जो आप रोज करेंगे, क्या चीजें लिखेंगे आप उस सूची पर? That you will do every day. ऐसे कार्य जो आप हर रोज करेंगे, whether it's hot or cold, whether it's shining, whether you feel like it or not, गर्मी है या सर्दी है, आपका मन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, आप रोज करेंगे. That you can commit to. क्या आप कटिबद्ध हैं उसे करने के लिए? And then, what else can you do to give back? और आप क्या कर सकते हैं लोगों को वापस मदद करने के लिए? What can you do to give back to your community, to your religious? अपने समूह के लिए, आपके आध्यात्मिक लोगों के लिए कितना दान धर्म का काम आप कर सकते हैं? You have the capacity to change people's lives around you. Do you know that? आप में वो क्षमता है ताकि आप लोगों के जीवन में परिवर्तन लाएं. Gonna change your life. आपको जीवन बदलना है. If you want to move from where you are to where you want to be, the secret to your success is hidden in your daily deliberate action. अगर आप जहाँ पर है वहाँ से आप वहाँ जाना चाहते हैं जहाँ पर आपका आपके सपने हैं, तो उसका रहस्य है कि हर रोज आप ऐसे कौन से कार्य करते हैं और वो रहस्य आपकी डायरी में छुपे हैं जो आपने कार्य किए हैं उसमें. Did you watch the soccer last night? क्या आपने फुटबॉल का मैच देखा कल रात को? Oh, that first half was terrible. Oh, पहला हाफ तो बहुत बेकार था. Oh, that second half was even more terrible. और दूसरा गेम का हिस्सा और भी बुरा था. I think even if you're blind, you've got to eventually find the goal, right? अगर आप अंधे होते तो भी आपको गोल मिल जाता मुझे लग रहा है. How many shots did the Germans have? जर्मन्स के पास कितने शॉट्स थे? And then in the last minute. और फिर उस आखिरी मिनट में. You witnessed world. Class. और उस आखिरी मिनट में आपने देखा एक वर्ल्ड क्लास. Was there any doubt that it was world class? वर्ल्ड क्लास चीज देखी आपने. That penalty was amazing. वो बहुत ही बेहतरीन खेले आखिरी मिनट में. Hits at exactly the right angle. एकदम एंगल सही था. With the exact amount of power. सही ताकत लगाकर. With the exact amount of spin. एकदम सही तरीके का स्पिन. And that ball just curved into the top. और घूमते हुए ऊपर के कोने में गेंद चले गई गोल पोस्ट के अंदर. Lucky. वो तो बहुत लकी थे. Thousands and thousands and thousands and thousands and thousands of hours of preparation. हजारों घंटे की तैयारी लगी थी. For that one moment in time. वो एक आखिरी मिनट के खेल के लिए हजारों घंटे की तैयारी लगी थी. To be world class. World class बनने के लिए. World class. World class बनने के लिए. If Germany wins the World Cup. अगर जर्मनी जीत जाता है World Cup. Which I don't think they're going to. मुझे नहीं लगता कि वो जीत पाएंगे. He will be a national hero. वो तो अपने देश का हीरो बन जाएगा. Is that right? क्या सही कह रहा हूँ? World class बनना है. If you want to be world class, you got to be prepared to do what he did. अगर आप world class बनना चाहते हैं, तो आपको भी मेहनत करनी पड़ेगी जैसे उन्होंने की. Thousands of hours of preparation. हजारों घंटे की मेहनत. Doesn't happen by accident. वो ऐसे बैठे-बैठे नहीं हो जाता है. It didn't get lucky. किस्मत से नहीं हो जाता है. How many times did he practice that shot? कितनी बार उन्होंने उसको प्रैक्टिस किया था उस शॉट को? वर्ल्ड क्लास बनने के लिए. वर्ल्ड क्लास बनने के लिए. वर्ल्ड क्लास बनने के लिए. Thousands of hours of preparation. हजारों घंटे की तैयारी.
and then you get the national hero. उस तैयारी से ही लोग अपने देश के हीरो बनते हैं. It's beyond world class. जो नेशनल हीरो बनते हैं. Tens of thousands. हजारों घंटे की तैयारी लगती है. It was shorter before that. Thousands of hours of हजारों घंटे की तैयारी. That's one thing you know for sure. ये एक चीज आप जान लीजिए. What you see in the front row? World class leaders हैं जो यहाँ के आगे के रो पे बैठे हुए हैं. It's just time. सिर्फ वक्त की बात है. You got to do things over and over and over again. बार बार आप एक वही चीजें करनी पड़ेंगी. 3 months ago, 3 महीने पहले I started boxing with my boys. मैंने बॉक्सिंग शुरू की अपने लड़कों के साथ. The little one, जो छोटा वाला था. The little one comes when he wants to. छोटा वाला उस वक्त आता है जब उसका मन करता है. He's 5. वो 5 साल का है. 6. And the big one is 7 and he comes all the time. और बड़ा बेटा 7 साल का है. वो हमेशा बॉक्सिंग के लिए तैयार रहता है. So 3 months ago we started. 3 महीने पहले हमने शुरुआत की. Let me show you what it looks like when you're going to go and show your first plan. मैं आपको बताता हूँ क्या होता है, क्या होगा आपके साथ जब आप बाहर जाके अपना पहला प्लान दिखाएंगे. The first time you do anything, you don't do it very well. कोई भी चीज जब आप पहली बार करते हैं तो बहुत अच्छे से नहीं कर पाते. Okay, have a look. देखिए. Slow. धीरे. He's not sure what's left and what's right. उसको पता नहीं दाया क्या हो रहा है, बाई क्या हो रहा है. Slow. धीरे. Okay, but we got a coach. लेकिन हमने एक कोच को माना है. How do I know he's a good coach? एक अच्छा कोच कौन होता है? So he speaks a little bit slowly. जो धीरे बात करता है. And there's lots of pictures with him with big belts. और उनके पास बहुत तस्वीरें हैं बड़ी-बड़ी बेल्ट से उन्हें जीती है उसके साथ. That's where he started 3 months ago. 3 महीने पहले हमने शुरुआत की उनके साथ. Now we're not doing it every day. We do it twice a week. हम हर रोज नहीं करते, हफ्ते में 2 बार खेलते हैं. But 3 months later, look. लेकिन 3 महीने के बाद देखिए. And then of course he has to watch the master. देखे कितना फर्क आ गया और फिर उसे अपने कोच को देखना पड़ता है. So when you start the business, you're going to start. You're going to get better. You're going to get better. You're going to improve. You're going to have a coach who's going to work with you and show you how to do things a little bit better each time. तो आपको व्यवसाय शुरू करना पड़ेगा. आपको अपने कोच के साथ काम करना पड़ेगा. धीरे-धीरे जैसे आप काम करेंगे, आप उसमें अच्छे होते जाएंगे. You're going to go with your upline, and your upline's going to say, "Okay, watch me, watch hard." आपका कोच आपको बताएगा आगे क्या करना है. आपके अपलाइन के साथ काम करना पड़ेगा. वो आपको सिखाएंगे कि आगे क्या करना है, किस चीजों को हमने इम्प्रूव करनी है. आप धीरे धीरे उसमें आगे बढ़ते जाएंगे. बेटा बट नॉट देयर. देखिए मेरा बेटा कैसा खेल रहा है. प्रैक्टिस. प्रैक्टिस करते जा रहा है, बार बार प्रैक्टिस करता जा रहा है, पैड को मारते जा रहा है वो. I mean, I wouldn't like to get hit by that punch, would you? मैं भी नहीं चाहता कि ऐसा पंच मुझे लगे. Is that world class? क्या ये वर्ल्ड क्लास है? No, it's a long way to go. नहीं, वर्ल्ड क्लास बनने के लिए बहुत अरसा है. And let me tell you, there's a big difference. एक बहुत अंतर होता है. Between hitting hard and being hit. जब आप बहुत जोर से मारते हैं और जब बहुत जोर से आपको लगती है. Big difference. It's easy to hit the pads hard. Easy. But when they hit you back, it's a different story. दूसरे को जोर से मारना आसान है, लेकिन जब आपको जोर से लगती है वो कहानी ही बदल जाती है. Look at the difference. अंतर देखिए. And the next one, and there's only 2 weeks difference between the two. पहले वाले वीडियो में और इस वीडियो में सिर्फ 2 हफ्ते का अंतर है, लेकिन कितना फर्क आ गया. Can you see already there's a difference? That's 2 weeks. 2 हफ्ते में इतनी इम्प्रूवमेंट हुई है क्योंकि वो एक कोच के साथ काम कर रहा है. How do you get good at anything? किसी भी चीज में आप बेहतर कैसे बनते हैं? Over and over and over and over. जब आप बार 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 काम करते हैं, एक प्रशिक्षक के साथ काम करते हैं, आपका प्रशिक्षक सिखाता है आपको, तभी जाके आप बेहतरीन बनते हैं. You're gonna show a bad plan. आप बुरे प्लान दिखाएंगे. You're gonna make bad phone call. आप बुरे फोन कॉल करेंगे. Let's start somewhere. कहीं ना कहीं आप शुरुआत करेंगे. And what I want to see from you is when you get hit back. लेकिन मुझे ये देखना है कि आप
कितने अच्छे से मार सकते हैं। Honestly, what happens when someone says to you, "No, are you mad?" कोई आपसे कहेगा, नहीं आप नहीं कर सकते। I want to see what's going to happen to you. मैं देखना चाहता हूँ कि आपको क्या होता है। See, because most of you are going to quit. आप में से अधिकतर लोग क्विट कर जाएंगे। You're going to start to feel sorry for yourself. आपको अपने आप के लिए बहुत बुरा लगेगा। You're going to play badly. आप बुरी तरीके से खेलेंगे। Like German soccer team. जैसे कल के इस जर्मन की सॉकर टीम ने किया। Some of you आप में से कुछ लोग are gonna put the time in. इस व्यवसाय में वक्त लगाएंगे। Some of you are gonna work hard enough and some of you are gonna become world class. आप में से कुछ लोग इस व्यवसाय में मेहनत करेंगे। And when you come world class, you get to the title. और आप में से कुछ लोग इस व्यवसाय में वर्ल्ड क्लास बन जाएंगे। और जब आप वर्ल्ड क्लास बन जाएंगे तो आप आगे की टेबल पे बैठेंगे इन लीडर्स की तरह। Can you commit for 4 months? क्या आप 4 महीने के लिए कटिबद्ध रह सकते हैं? Everything worthwhile takes work. हर एक बेहतर चीज को पाने के लिए वक्त लगता है। And the only difference between where you get in this business is how much work you put in. आप कहाँ तक जाएंगे इस पे निर्भर करता है कि आप कितनी मेहनत करेंगे। Everything worthwhile takes discipline. हर एक बड़ी चीज को पाने के लिए नियम लगता है। You can't be given discipline. You have to decide to be disciplined. अनुशासन लगाना पड़ेगा। अनुशासन आपको दिया नहीं जा सकता है। ये आपका निर्णय होता है अनुशासन लगाने का। There's a timeline that exists between where you sit right now and where you want to be. एक टाइमलाइन है जहाँ पर आज आप बैठे हैं और जहाँ आप आगे जाना चाहते हैं। The only thing that collapses the timeline. और एक ही चीज है जो इसे तोड़ती है। Is the work that you put in. वो मेहनत जो आप डालते हैं। It's your daily deliberate action, yeah. not negotiables. हर रोज daily deliberate action, non-negotiable, कोई टाल मटोल नहीं। To be the best, you have to do the most. आपको बेहतर बनने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। And it all starts with betting on yourself. Have you got your weekend seminar ticket? क्या आप अपने ऊपर शर्त लगा सकते हैं? Have you bet on yourself? अपने ऊपर शर्त लगाइए। You bought extra tickets so that the people that you've got your mind right now that you're thinking about that you want to get into this business are you going to get on the phone this afternoon are you going to try and get them to come to the October वो जो दो लोग जो आपके दिमाग में है क्या उनके लिए एक्स्ट्रा टिकट ली है क्या आप उनको फोन करेंगे क्या आप अगले सेमिनार के लिए बुलाएंगे See the one thing that I've learned is that the people that are at the weekend seminar are the people that are in your business एक चीज मैंने सीखी है वो ये है कि जो लोग आपके साथ वीकेंड सेमिनार पे आते हैं वही लोग हैं जो आपके इस व्यवसाय के हिस्सेदार हैं The people who are not at the weekend seminar are not in your business. जो लोग वीकेंड सेमिनार पे नहीं है वो आपके व्यवसाय में नहीं है You've got to become a great promoter. You've got to get these people in this environment. आपको एक बहुत बड़ा प्रमोटर बनना पड़ेगा आपको उन लोगों को इस सेमिनार पे लाना पड़ेगा If you've got three people here, you want to leave with three tickets sold. यहाँ से जाने से पहले आपके पास 3 टिकट होनी ही चाहिए Because everything from then on is growth. If you came then, to the weekend with 3 people and you leave with 1 ticket sold, you have to get 2 more before you can start to get growth. तो यहाँ पर अगर 3 लोग आते हैं और एक ही टिकट बिकती है, तो मतलब आपको और काम करना पड़ेगा ताकि ग्रोथ आनी शुरू हो. I just want you to understand that when you take the principles that you will learn when you go diamond and you apply them anywhere else in your life, you're going to be hugely successful. मैं चाहता हूं कि ये बात आप समझ जाएं कि जब जो सिद्धांत आप सीखेंगे डायमंड बनने के दौरान पर उन सिद्धांतों को जब आप अपने जीवन में उपयोग करेंगे तो आपको बहुत बड़ी कामयाबी मिलेगी हर क्षेत्र में One of the reasons I built the business to diamond was because I have a passion for business. एक कारण मेरा बिजनेस डायमंड के स्तर तक ले जाने का ये था कि मुझे व्यवसाय करना बहुत अच्छा लगता है And I never looked at anything else, I never did anything else until I got diamond done and then I got to follow my passions. और उस दौरान मैंने कहीं भटका नहीं मैंने इधर उधर कोई और व्यवसाय की तरफ या काम की तरफ ध्यान नहीं दिया मैं पहले डायमंड गया और फिर मैंने वो चीजें करना शुरू की जिनका मेरे लिए बहुत बड़ा महत्व था और जिनका कुछ जुनून था मेरे मन में But I would say to you that you don't want to do this thing full time. You don't. लेकिन एक बात ध्यान से समझ लीजिए कि मैं ये चाहता नहीं कि आप इसे फुल टाइम करने का सोचे कि हर वक्त हम यही काम करेंगे यू वांट टू हैव अदर इनपुट यू वांट टू हैव अदर इन्फ्लुएंस यू वांट टू हैव द एबिलिटी टू मीट ग्रेट क्वालिटी पीपल आप
और जगह काम करते रहिए, लोगों को मिलते जाइए, क्योंकि जब आप दूसरे व्यवसाय या दूसरे काम या दूसरा कुछ और भी करेंगे तो आप बहुत अच्छे लोगों को मिलेंगे जिनको आप इस व्यवसाय से जोड़ सकते हैं। So don't be so quick to want to give up your career. तो जल्दी में मत रहिए अपना करियर छोड़ने के लिए। That input is valuable. जो अनुभव मिलते हैं वो बहुत जरूरी है। It's a place you get to meet people. वो मौका मिलता है आपको लोगों को मिलने के लिए। It's a great environment to grow and develop. ये यहाँ तो एक वातावरण मिलता है आपको आगे बढ़ने के लिए। But once you've got the diamond mindset and you can apply it anywhere, you will become successful. लेकिन एक बार जब आप एक diamond mindset से काम करेंगे तो वो सिद्धांत को आप हर जगह लागू करके कामयाबी पा सकते हैं। I want to just quickly show you. आइए फटाफट आपको दिखाता हूँ। I have a venture capital company. एक venture capital company है मेरी। I started the venture capital company because I love business. मैंने venture capital का व्यवसाय इसलिए शुरू किया क्योंकि मुझे व्यवसाय करना बहुत अच्छा लगता है। I love looking at new things and new opportunities and to be able to back into the future. और मुझे नए व्यवसाय, नए सुअवसर, नए मौके ढूंढकर उस पर काम करना बहुत अच्छा लगता है। What this business taught me. ये व्यवसाय से मैं क्या सीखा? Is that the most important thing about the business? कि सबसे जरूरी बात इस व्यवसाय के लिए is not the opportunity. ये वो सुअवसर, मौका नहीं है. But the operator. बल्कि आप किस तरीके से उसे काम उस पर काम करते हैं. That's the owner. क्या आप मालिक बनते हैं उसके? I don't back good ideas. I back good people. मैं सिर्फ अच्छे आइडिया को सहारा नहीं देता, मैं अच्छे लोगों को भी सहारा देता हूँ। I learned that in this business. और वो मैंने इसी व्यवसाय से सीखा। I learned how to ask the right questions to find the right people. मैंने सीखा कि सही सवाल कैसे पूछूं ताकि मैं सही लोगों तक कैसे पहुंचूं। But like everything, it's a numbers game. लेकिन हर एक काम की तरह यहाँ भी एक नंबर का खेल चलता है। We look at 50 businesses a year and we do a deep dive due diligence into 12 of those businesses. हम 50 नए बिजनेस की तरफ हर साल देखते हैं और फिर उसमें से 12 की तरफ ध्यान लगाकर काम करते हैं। Each due diligence costs about $10,000. हर एक व्यवसाय को समझने के लिए $10,000 लग जाते हैं। And we commit funds to only one or two a year. और फिर उसमें से एक या दो पर हम अपने पैसे, पूंजी निवेश करते हैं। And the amount of money we invest is between $400,000 and $2 million. और उन व्यवसाय में हम $400,000 से लेकर $2,000,000 की पूंजी निवेश करते हैं। Hear the statistics. आइए स्टैटिस्टिक्स सुनिए। 50% of businesses within the first year fail. 50% व्यवसाय अपने पहले साल में फेल हो जाते हैं। Within 3 years of operation, 95% of the businesses fail. 3 साल के अंदर 95% व्यवसाय बंद हो जाते हैं। We've picked some good businesses. लेकिन हमने कुछ अच्छे businesses को चुना है। Are we lucky? क्या हम lucky हैं? No. नहीं, बिल्कुल नहीं। We took what we learned in Network 21. ये सब हमने Network 21 से सीखा है। We applied it to the business. अपने दूसरे बिजनेस पर ये सिद्धांत लागू किए हैं। It's a numbers game. ये सिर्फ एक नंबर्स का खेल है। Do you understand that every business I've seen, and I've seen hundreds of businesses, there's not one business that I think is better than this business. और एक आध नहीं, मैंने तो बहुत सारे बिजनेस देखे हैं, लेकिन इस व्यवसाय से बेहतरीन और कोई व्यवसाय नहीं है। Where do you get this? Where do you get it? ऐसा माहौल you're going to learn here will make you better at everything else that you do. जो कुछ आप यहाँ पर सीखेंगे आपका जीवन पर उसका असर होगा। I've got a property business. एक प्रॉपर्टी बिजनेस है मेरा। We invest in property in the United States. हमने प्रॉपर्टी में पैसे निवेश किए हैं अमेरिका में। I took what I learned in this business. वो लिया मैंने जो मैंने इस व्यवसाय से सीखा। And I applied it to my property business. और वो मैंने मेरे प्रॉपर्टी के व्यवसाय में लागू किया। I was an investor for a long time and then I decided to make a business out of it. मैं बहुत अरसे तक सिर्फ एक इन्वेस्टर की हैसियत से काम करता था, फिर मैंने कहा कि नहीं, इसे आगे एक व्यवसाय की तरह बढ़ाएंगे। My partner is very smart. मेरे पार्टनर बहुत होशियार हैं। He spent 8 years researching, 8 years investing, 8 years finding the right people, 8 years doing due diligence, 8 years paying the price. 8 साल उसने लगाए व्यवसाय की पढ़ाई करने में, 8 साल लगाए लोगों को ढूंढने में, 8 साल उसे कीमत चुकाई इस व्यवसाय को सीखने के लिए, प्रॉपर्टी के बिजनेस को। सुपर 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 स्मार्ट, बहुत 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 होशियार है वो। But doesn't have Network 21 skill. लेकिन Network 21 के skills उस पर नहीं है। So I started a business with him. तो मैंने उसके साथ मिलकर व्यवसाय शुरू किया। And I took the skills I learned here. और यहाँ से जो मैंने सिद्धांत सीखे थे उसे
Let me read it and then you do it. Yep. I made 700 phone calls when we launched this business. I spoke to 420, this is in 1 week. I made 700 phone calls in a week. That's 100 phone calls a day. How many people a year were prepared to make 100 phone calls a day? I sat at my desk from 6 o'clock in the morning till 8 o'clock at night. Tamsin came and gave me breakfast, lunch, and dinner at my desk, and I made 100 phone calls a day. I got hold of 428 people. 213 said they wanted to come. Showed interest. 113 appointments were booked. 63 out of 700 arrived. 20 invested and I raised $6.7 million in our first acquisition. I worked my brains out. I took Network 21 and I applied it here. उसे मैंने प्रॉपर्टी व्यवसाय में लगाए. सुनिए, देखिए मैंने क्या किया. मैंने 700 फोन कॉल्स किए. 700 फोन कॉल एक हफ्ते में किए. लगभग 100 फोन कॉल एक दिन में. कितने लोग हैं जो दिन की 100 कॉल करने के लिए तैयार हैं? सुबह 6 बजे से लेकर रात के वक्त तक मैंने किया. सिर्फ मेरे टेबल पर टैमसन आती थी और मुझे खाना पीना दे देती थी. हर दिन 100 फोन किए और 428 लोगों से मैं मिला और 213 लोग उसमें से आगे बढ़ने के लिए तैयार हुए. 113 फाइनल अपॉइंटमेंट हुई. उसमें से 63 लोग मुझे मिलने आए, लेकिन उसमें से 20 लोगों ने हमारे साथ व्यवसाय में पैसे निवेश किए और उस पहले काम के लिए $6.7 million मैंने जमा किए. वो सब करके जो मैंने नेटवर्क 21 से सिद्धांत सीखे थे उसे अपने प्रॉपर्टी के व्यवसाय में लगाए. Two and a half years later, we've got $150 million in assets under management. I mean, I don't believe it. ढाई साल के बाद हमारे पास $150 million हमारे पास है एसेट मैनेजमेंट के लिए उस व्यवसाय में. कभी कभी तो मुझे ही विश्वास नहीं होता कि ये व्यवसाय, हमारा प्रॉपर्टी व्यवसाय इतना आगे बढ़ गया है. Am I lucky? क्या मैं सौभाग्यशाली था? No. नहीं. Am I smart? क्या मैं होशियार था? You don't even know how bad I am. आपको ये अंदाजा भी नहीं है कि मैं कितना बुरा हूँ इस व्यवसाय में. But I learned to watch the coach. लेकिन मैंने अपने प्रशिक्षक को देखना सीखा. I learned quickly. उनसे व्यवसाय करना सीखा. I watched my friend who's super smart. अपने दोस्तों से सीखा जो बहुत होशियार हैं. I watched him present the plan once. मैंने ध्यान से देखा वो कैसे अपना प्लान दिखाते हैं. The next day I was doing the plan. अगले दिन से मैंने प्लान दिखाना शुरू कर दिया. Just took my Network 21 experience. मैंने सिर्फ अपना Network 21 का अनुभव लिया. I've just been in the best environment for personal growth and leadership development that exists in the world. Network 21 में ये सबसे अच्छे वातावरण में मैं रहा हूँ, जो personal development के लिए बहुत बेहतरीन है. तो क्या मैं बहुत सौभाग्यशाली हूँ? This is what my friend said to me. I'm so lucky I joined Amway early. I'm so lucky I started the venture capital company when I did. I'm so lucky that I started this business and I was so lucky that all these people invested with me. I must be the luckiest person in the world. तो मेरे दोस्त ने मुझे कहा, तुम बहुत सौभाग्यशाली हो, आपने एमवे का व्यवसाय बहुत पहले शुरू किया. आप सौभाग्यशाली हो क्योंकि वेंचर कैपिटल का व्यवसाय शुरू कर दिया. आप बहुत सौभाग्यशाली हो कि इतने सारे लोगों ने आपके साथ पैसे निवेश किए. क्या मैं वाकई सौभाग्यशाली हूँ? I'm not smart. मैं होशियार नहीं हूँ. And I look smart. मैं दिखता बहुत अच्छा हूँ. But if you do anything enough times, लेकिन कोई चीज आप बार बार लगातार करेंगे, you look smart. तो आप होशियार लगेंगे उसमें. My best friend in Australia, the one that told me I can't do this, looks smart. मेरे बहुत अच्छे दोस्त जिन्होंने मुझे ऑस्ट्रेलिया में मुझसे कहा था कि ये व्यवसाय आप नहीं कर पाएंगे, बहुत स्मार्ट है. But he's living proof that light travels faster than sound. लेकिन वो उस बात का उदाहरण है कि लाइट ज्यादा तेजी से चलती है आवाज से. Because he looks smart until he opens his mouth. क्योंकि वो होशियार बहुत दिखता है सिर्फ उस वक्त तक जिस वक्त तक वो अपना मुंह नहीं खोलता. Do you know people like that? क्या आप ऐसे लोगों को जानते हैं? I hope you meet lots of them. आप ऐसे बहुत लोगों को मिलेंगे आगे चलकर. Network 21. तो Network 21. When Justin started the business, we started with a list of 450 names. We invited 300 people. I told you we showed the presentation to 168. Half of them signed up from that meeting, and in the first month, he went 21% and has never missed a month at the top of the bonus scale from the beginning when this market launched in April 1997. And from that base, he's been a diamond for 10 years, making 100,000 rand a month, and has been full-time dad to his three children.
Boy, is he lucky. तो जब जस्टिन ने व्यवसाय शुरू किया उसने 450 लोगों की सूची बनाई, 300 लोगों को फोन किया, उसमें से 168 लोग मीटिंग पर आए, उसमें से 50% आधे लोगों ने व्यवसाय वहीं पर ज्वाइन किया। पहले महीने में वो सिल्वर चले गया तकरीबन अप्रैल 1997 में, और उस वक्त से कभी भी 21% के नीचे उसका व्यवसाय नहीं आया है, और उसी बेस से वो पिछले 10 सालों से एक डायमंड की जीवन शैली बिता रहा है, लाखों रुपए महीने का कमा रहा है और अपने तीनों बच्चों के लिए एक फुल टाइम पिता है। तो क्या वो बहुत सौभाग्यशाली था? Let's just quickly compare venture capital and property to Network 21. आइए हम venture capital और property के व्यवसाय को इस व्यवसाय से उन दोनों की तुलना करते हैं। Venture capital and property, let me tell you, you don't know what stress is. Venture capital और property के व्यवसाय में आप सोच भी नहीं सकते उसमें कितना तनाव है। When you have to raise $8 million and you have to get it into a US bank account by the 31st of June or 30th of June. आपको 8 मिलियन डॉलर इकट्ठा करने पड़ते हैं और 31 जून तक आपको वो एक यूएस के बैंक में ट्रांसफर करने पड़ते हैं। एंड योर इन्वेस्टर सेज आई कांट गेट माय मनी देयर इन टाइम, और फिर वो आपका इन्वेस्टर कहता है कि हमें पैसा वक्त पे नहीं मिला। बॉय यू गेट क्रिएटिव, तो फिर आपका दिमाग बहुत चलाना पड़ता है। थैंक गॉड फॉर नेटवर्क 21. मैं शुक्रिया करता हूँ नेटवर्क 21 का। स्ट्रेस, नेटवर्क 21 नो स्ट्रेस, तनाव नेटवर्क 21 में कोई तनाव नहीं। देयर इज अ बिग इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड फॉर प्रॉपर्टी एंड फॉर वेंचर कैपिटल, नो इन्वेस्टमेंट हियर। उन दोनों व्यवसाय में बहुत तनाव है, नेटवर्क 21 में कोई तनाव नहीं है। हाई रिस्क, उन दोनों व्यवसाय में बहुत बड़ा रिस्क है। You know, boy, I tell you, you don't. I mean, I love business and I love the stress and I love the opportunity. मुझे व्यवसाय बहुत पसंद है, थोड़ा तनाव भी मुझे पसंद है, वो सुअवसर भी पसंद है, मगर People think I'm mad. I mean, I built the business to diamond. I was free. I was, you know, living a life of freedom. I had everything I could possibly have. Leute denken, ich bin verrückt. And I chose to make my life difficult. तो कहते हैं, अरे तुम तो थोड़े पागल हो। तुम डायमंड बन चुके थे, तुम आजादी पा चुके थे, तुम अमीर हो चुके थे, लेकिन यहाँ क्या दूसरे व्यवसाय में जाकर आप अपने जीवन को तकलीफ में क्यों ला रहे हो? When you're playing with other people's money, you don't sleep at night. I don't sleep. I wake up in the morning. I wake up 4 o'clock in the morning. क्योंकि आप जब दूसरे लोगों से पैसा लेकर निवेश करते हैं, व्यवसाय में लगाते हैं, तो तनाव होता है, कभी कभी रातों को नींद नहीं आती। मैं भी उठता हूँ कभी कभी रात के बीच में। But guess what? लेकिन इस बात को समझिए, I choose to. ये मेरा चुनाव है। There's a difference, but stress. दोनों व्यवसाय में एक अंतर है, वो है तनाव। High knowledge and skill. You need to have unbelievable skills. In Network 21, you need no skill. आपके पास जानकारी, हुनर, बहुत चीजें लगती है बाकी व्यवसाय में। Network 21 के व्यवसाय में आपको किसी खास हुनर की जरूरत नहीं है। Lots of regulations in our business. Regulation free. बहुत सारे नियमों का पालन करना पड़ता है उन व्यवसाय में। हमारे व्यवसाय में कोई नियम नहीं है। No staff in Network 21. Network 21 में आपको कोई स्टाफ की जरूरत नहीं पड़ती। And is our business expensive to run? People cost money. Good people cost money. क्या बाकी व्यवसाय करने के लिए पैसा लगता है? हाँ, बहुत पैसा लगता है। अच्छे लोगों को ऑफिस में रखने के लिए पैसे लगते हैं। Hundreds of thousands of dollars. लगते हैं। In this business, you got leaders club, you're profitable. इस व्यवसाय में लीडर्स क्लब चले जाते हैं तो मुनाफा आना शुरू हो जाता है। You're profitable in 2 weeks. 2 हफ्ते के अंदर आप मुनाफा कमा सकते हैं। Network 21's amazing. Network 21 बहुत अद्भुत है। Do you know how good this business is? क्या आप जानते हैं ये व्यवसाय कितना अच्छा है? I mean, let's just talk about some world class businesses. Uber is world class. Apple is world class. Amazon is world class. Facebook is world class. Dropbox is world class. Tesla is world class. Netflix, world class. Totally disruptive businesses. eBay, world class. Airbnb, world class. आइए कुछ दुनिया के महान व्यवसाय के बारे में बात करते हैं। Uber, world class. Apple, world class. Amazon, world class. Facebook, world class. Dropbox, world class. Tesla, world class. Netflix, world class. eBay, ये सारे बहुत बड़े बड़े व्यवसाय हैं, बहुत अच्छे, बहुत बेहतरीन हैं। We all participating. You use these things every day. आप सब इन सारी कंपनीज के उत्पाद को इस्तेमाल करते हैं। How many are you making money from it? लेकिन किसी भी कंपनी में से क्या आपने पैसे कमाए? Network 21. सिर्फ Network 21. Do you know how disruptive this business is? ये बहुत ही अनोखा, अद्भुत व्यवसाय है।
No debtors, no creditors, no stock, no staff, no banks, no unions, no rent, low risk, low capital, low skill. कोई लेनदार नहीं, कोई कर्जदार नहीं, कोई यूनियन नहीं, कोई स्टॉक नहीं, कोई कर्जा नहीं, बहुत कम पैसा लगता है, थोड़ी सी पूंजी, बहुत ही अच्छा व्यवसाय है ये. That's what kills business. यही सब चीजें तो एक साधारण व्यवसाय को मार डालते हैं. You know what kills your business? लेकिन आपके बिजनेस को क्या चीज मारती है आप जानते हैं? You, that's it. आपके व्यवसाय को मारने वाला सिर्फ आप हैं. The rest, the rest. You don't have to worry about it. No debtors, no creditors, no stock, no staff, no banks, no unions, no rent, low risk, low capital, no skill. For 500 euro. कोई कर्जदार नहीं, कोई लेनदार नहीं, कोई स्टॉक्स नहीं, कोई परेशानी नहीं, और 500 यूरो के साथ से It's a joke. क्या ये मजाक हो रहा है? Unlimited income earning potential. और अनगिनत पैसा कमाने का मौका यहाँ पर है. There's no limit to how much you can make for 500 euro investment. 500 यूरो की पूंजी जमा करके इसमें कोई सीमा ही नहीं है कि आप कितना पैसा कमा सकते हो. It's ridiculous. ये बहुत अनोखा है. Most of the businesses I'm investing cost hundreds of thousands of dollars. बाकी व्यवसायों में तो लाखों करोड़ों रुपए लग जाते हैं. And you've got these terrible things, debtors, creditors, stock, staff, banks. और ये स्टॉक, स्टाफ, कर्जदार, लेनदार, बहुत सारी परेशानियां साथ आती हैं उन व्यवसाय की. Are you ready to move on? क्या आप आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं? Are you ready to move on with your life? क्या आप अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं? Maybe you are, maybe you're not. हो सकता है आप तैयार हैं, हो सकता है आप तैयार नहीं हैं. So let me give you 7 points of what you need to do to focus on when you leave here if you want to take this business. तो 7 चीजें मैं बताना चाहूंगा इस व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए अगर आप आगे बढ़ाना चाहते हैं तो. Implement in your life and start to get some success. और यही 7 चीजों को आप अपने जीवन में लागू कर सकते हैं और कामयाबी का स्वाद उठा सकते हैं. Number 1. सबसे पहली चीज, get a Wes ticket for October. अक्टूबर के वीकेंड सेमिनार की टिकट लीजिए. Number 2. दूसरी चीज, block time in your calendar. अपने कैलेंडर में वक्त निकालिए इस व्यवसाय को करने के लिए. Number 3. तीसरी चीज, design your daily deliberate action, not negotiable. डेली डिलीबरेट एक्शन, वो कार्य जो आप हर रोज करेंगे और उसमें कोई टाल मटोल नहीं करेंगे, वो लिखिए. Number 4, set a goal. चौथी चीज, अपने लिए एक लक्ष्य निर्धारित करिए. What goal should you set? कैसे लक्ष्य आपको रखने हैं? What are you going to be recognized for on this stage at the next weekend seminar? कम से कम ये कि अगले वीकेंड सेमिनार पर आप कौन से लेवल पर रिकॉग्निशन लेंगे, किस लेवल के लिए इस मंच पर आएंगे. Who are you bringing with you? आपके साथ और कौन आएगा? That's your goal. ये भी एक लक्ष्य है. What are you going to be recognized for? किस चीज के लिए आप रिकॉग्निशन लेंगे? And whom are bringing back with me? और आपके साथ कौन आने वाला है? Set the goal. गोल निर्धारित करिए. Give it to your upline. अपने अपलाइन को बताइए. Show them your tickets. अपनी टिकट अपने अपलाइन को दिखाइए. Show them your extra tickets. जो एक्स्ट्रा टिकट ली है आपने नए लोगों को देने के लिए, वो उन्हें दिखाइए. Show them your time and your calendar. आपके कैलेंडर पे, आपकी डायरी में कितना कितना टाइम आपने निर्धारित किया है इस व्यवसाय को बढ़ाने के लिए, उन्हें वो दिखाएं. Give it to your upline in writing. Commit. ये सारी चीजें लिख कर अपने अपलाइन को दीजिए. कटिबद्ध होइए इस काम को पूरा करने के लिए. Don't stop working till the job is done. उस वक्त तक काम करने से डरना नहीं है और काम को रोकना नहीं है जब तक कि हम लक्ष्य को पा नहीं लेते. Just focus for 4 months between now and October for 4 months. केंद्रित रहिए सिर्फ 4 महीने के लिए, अब से अक्टूबर तक 4 महीने के लिए केंद्रित रहिए. And the world is yours. और फिर ये पूरा विश्व आपका होगा. And the most important thing if you really want to become a great leader is you will need to measure your results so that you can improve. और सबसे बड़ी चीज, अगर आपको एक अच्छा लीडर बनना है कि आपको नापतोल करना पड़ेगा कि आपने क्या पाया है और किस ओहदे को पाया है. Everybody take a picture. आप सब एक तस्वीर ले लीजिए. That's your plan for the next 4 months. ये काम करना है अगले 4 महीने के लिए. If you guys do that, this room will be absolutely pumping. अगर आप ये काम करेंगे अगले 4 महीने तक, इस रूम के नंबर में बहुत बदलाव आ जाएगा. ये पूरा स्टेडियम भर जाएगा लोगों से. Quillen. We'll fill this whole stadium and this business will start to produce amazing results. ये व्यवसाय बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा और बहुत अद्भुत परिणाम मिलेंगे आपको. And all it's got to do with is you. इसका पूरा लेना देना सिर्फ आपके साथ है. आप क्या करने के लिए तैयार हैं? It's in your hands. That's the best part about it. ये आपके हाथों में है. ये सबसे अच्छी चीज है इस व्यवसाय के बारे में. Isn't that amazing? क्या ये अद्भुत नहीं? Unlimited potential. असीमित कामयाबी पाने का तरीका. तू
unlimited. बिल्कुल असीमित कामयाबी. You put the limitations on. इसमें जो सीमा की रेखा कोई खींचेगा तो आप खींचेंगे अपने लिए.